दोस्तों मनोज व शर्मिला से शादी करके उसे अपनी दुल्हन बना के ले जा रहा होता है। रास्ते में उसका पैर कीचड़ में पड़ जाता है तो शर्मिला रानी को गोद में उठा के कीचड़ से निकलने लगता है। तभी एक बाइक वाला निकलता है तो मनोज फ्लैशबैक में देखता बाइक वाला उस पे कीचड़ उड़ा के निकल गया तो शर्मिला को नीचे उतार देता और ईंट उठा के बाइक वाले को मारता है तो बाइक वाला कीचड़ में गिरता है तो शर्मिला और मनोज बाइक वाले का मजाक उड़ाते हुए निकल जाते हैं। रास्ते में मनोज शर्मिला को रस्सी से बांधकर दाढ़ी बनवाने लगता है। जैसे ही नाई क्रीम लगाता है तो मनोज देखता है शर्मिला की जगह बकरी होती है तो मनोज बाहर जाके देखता कलुआ का लोंडा शर्मिला रानी को भगा के ले जा रहा होता है। दोस्तों वीडियो को लाइक करके प्लीज हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।